नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको दिखाएंगे कि ITI में जो पंखा भरा जाता है, फैन छत वाला, किस तरीके से भरा जाता है, इसमें क्या क्या करना पड़ता है, सब कुछ करके दिखाएंगे। और हम लोग ITI के स्टूडेंट हैं। ये हमारा दूसरा प्रैक्टिकल है। इसको बेंच साग बोलते हैं। यह क्या चीज़ है? ये जो आप देख पा रहे हैं, ये जो प्लास्टिक की लगी है, इसको फिल्म पेपर बोलते हैं। और ये 36 नंबर तार है। ये ये जो अंदर के होते हैं, इसको स्टार्टिंग पॉइंट बोला जाता है। और ये जो बाहर देख पा रहे हैं, ये छेद है, इसको रनिंग बोला जाता है। इसमें टोटल 310 राउंड लपेटा गया है और इसमें 370 लपेटे जाएंगे। और ये 36 नंबर का तार है। आप देख पा रहे हैं ITI का हमारा दूसरा प्रैक्टिकल है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का। किस तरीके से तार भरा जाता है, इसकी किस तरीके से इसको लपेटा जाता है, अभी करके बताएंगे। एक राउंड पहले इस तरीके से, ये मतलब उल्टा, एक राउंड सीधा करने के बाद अल्टरनेट होता है। इसके बाद जैसा कि देख रहे हैं आप, एक राउंड पूरा हो चुका है। पिछली बार किस तरीके से लपेट रहे थे, कोई तरीके से बताओ। इसमें इस तरीके से ना, इस तरीके से तार फंसा रहे थे। उसके बाद इसमें जब दूसरे वाले में फंसाएंगे तो ठीक इसका उल्टा, इसमें इस तरीके से फंसा रहे थे तो इसमें इस तरीके से। एक बार उल्टा चलेंगे, एक बार सीधा चलेंगे, हैं।